क्या आप भी सूखी खांसी से परेशान हैं? सूखी खांसी यानी कि हमें धसका सा ठसक सी बनी रहती है, पूर्ण रूप से खुल करके नहीं खांस पाते, धसका बनना या ठसक सी बने रहना, ऐसी स्थिति बहुत लोगों को बनती रहती है, जिसे अमूमन हमारे यहाँ सूखी खांसी बोल दिया जाता है। तो सूखी खांसी के लिए दो बहुत ही महत्वपूर्ण औषधियाँ हैं। आप अगर इनका सेवन प्रारंभ करते हैं तो आप बहुत ही थोड़े समय में अपनी सूखी की खांसी को ख़त्म कर सकते हैं, आप इससे निजात पा सकते हैं। ये दो औषधि कौन सी हैं? ये दो औषधि सीतोपलादी चूर्ण और मुलहटी का चूर्ण। आप इन दोनों को 1-1 ग्राम की मात्रा में आप लें। 1 ग्राम आपने सीतोपलादी चूर्ण लिया और 1 ग्राम आपने मुलहटी का चूर्ण लिया। इन दोनों को मिलाकर के 2 ग्राम आपका हो गया। अब इसके साथ में 2 ग्राम आपको शहद लेना है। शहद के साथ में मिला करके आप इन दोनों चूर्ण का सेवन करें। प्रातःकाल करें और सायंकाल, केवल 2 ही समय आप इनका सेवन करेंगे। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी ये सूखी खांसी छूमंतर हो जाएगी।